हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल असीम मॉनिटर पर। दोस्तों, अगर आपको भी अपने फेसबुक के अंदर किसी का भी स्टोरी अगर आप देख रहे हो, वहाँ पर अगर आप दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है आपको, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे अभी देख सकते हैं, मैं अपने फेसबुक के अंदर स्टोरी देख रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे साउंड आएगा, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा, जैसे आप देख पा रहे हो। तो इस तरीके से दोस्तों, आपको अगर फेसबुक के अंदर किसी का भी स्टोरीज देखने में साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, प्रॉब्लम आ रहा है, आपको साउंड नहीं दिख रहा है दोस्तों, साउंड को कैसे ला सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम है, फेसबुक के अंदर साउंड नहीं आ रहा है स्टोरी पर। तो कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको देख करने वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ 100%। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा दोस्तों। अगर आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना जरूर। तो इसका फाइनल सॉल्यूशन क्या है, फर्स्ट आपको फेसबुक से बाहर आ जाना होगा। बाहर आने का दोस्तों आपको क्या करना होगा, जो आपका मोबाइल का इंटरनेट है, इसको एक बार एरोप्लेन मोड कीजिएगा ऑन। उसका एरोप्लेन मोड को ऑफ करके या फिर आपको डाटा को, मोबाइल डाटा को ऑन ऑफ कर लीजिएगा। इस तरीके से जैसे मोबाइल डाटा को ऑन ऑफ कर लोगे, ऑन ऑफ करने के बाद आपको क्या करना होगा, फ़ोन का जो यहाँ पर सेटिंग एप्लीकेशन है दोस्तों, इसको ओपन कर लेना होगा। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये फोटो फ़ोन का सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। जैसे सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करोगे, यहाँ पर इस तरीके से दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको देख लेना होगा ऐप मैनेजमेंट कहाँ पर है, इसका ऊपर क्लिक करके या ऐप लिस्ट में क्लिक कर लेना होगा। जैसे क्लिक कर ले तो यहाँ पर आपको ऐप लिस्ट में क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद दूसरे इस तरीके से आपका यानी कि सभी ऐप दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको देख लेना होगा दोस्तों, यहाँ पर फेसबुक कहाँ पर है। तो इस तरीके से स्क्रॉल करके आप देख लीजिएगा फेसबुक कहाँ पर है। वहाँ पर आपको फेसबुक का ऊपर क्लिक कर लेना होगा। जैसे फेसबुक में क्लिक करते हो, उसके बाद आपको स्टोरेज यूजेस में क्लिक करके फेसबुक का क्लियर कैच कर लीजिएगा। क्लियर कैच करने के बाद आपको बाहर आ जाना होगा। जैसे इस तरीके से बाहर आओगे, बाहर आने के बाद फिर आपको अपना फ़ोन का जो प्ले स्टोर एप्लीकेशन है, इसको ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर आप सर्च कर लेना फेसबुक। इस तरीके से आप सर्च कर लोगे फेसबुक। फेसबुक सर्च करने के बाद अगर आपको अपडेट आए तो अपडेट कर लीजिएगा दोस्तों, नहीं तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। अपडेट करने के बाद आप दोस्तों अपने फेसबुक को ओपन करोगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, मैं आपको बोलता हूँ 100%। नहीं तो दोस्तों, एक बार आपका जो मोबाइल का पावर बटन है उसको ऑन करके, उसका ऊपर क्लिक करके जो 2 डॉट दिख रहा है इसका ऊपर क्लिक करके साइलेंट वाला और यहाँ पर म्यूज़िक वाला ऑप्शन ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद फिर आपको अपने फेसबुक को ओपन कर लीजिएगा। अगर आपको दोस्तों उसके बाद ये अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो ठीक है, अगर आपका नहीं सॉल्व होता है तो उसी आपको यानी कि ये स्टोरी के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्या करना होगा, फिर आपको आ जाना होगा, 3 लाइन में क्लिक कर लेना होगा फेसबुक का। जैसे फेसबुक का 3 लाइन में क्लिक कर लेते हो, उसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा डायरेक्ट यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन, या दोस्तों नीचे आ जाना होगा। नीचे यहाँ पर आपको मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट, देख पा रहे हो, तो सिंपल आपको हेल्प एंड सपोर्ट में क्लिक करके यहाँ पर आपको मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ पर रिपोर्ट प्रॉब्लम, तो इसका ऊपर क्लिक कर लेना होगा। फिर यहाँ पर आपको ओके कर देना होगा। जैसे मैं आपको दिखा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम में क्लिक करना है, तो ये जो आपको दिख रहा है ना, कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, तो इसका ऊपर क्लिक कर लेना होगा। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको इस तरह से दिख जाए, तो इंक्लूड में क्लिक करके यहाँ पर आपको सेटिंग देख लेना हो कहाँ पर है। तो यहाँ पर मैं अपने सेटिंग का ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों जो आपका ये प्रॉब्लम स्क्रीनशॉट लिया उसका एक अपलोड कर दीजिएगा। उसका जो मैं लिख रहा हूँ उसको आप सेम बाय सेम लिखिएगा। तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों, हेलो फेसबुक टीम, माय फेसबुक स्टोरी साउंड नॉट वर्किंग, प्लीज़ फिक्स इट एज सून एज पॉसिबल, थैंक्स। सेम बाय सेम लिखने का सेंड में क्लिक करोगे, नहीं तो मैं इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख कर लीजिएगा। यानी आपका दोस्तों प्रॉब्लम बहुत जल्द सॉल्व हो जाएगा। अगर आपका नहीं हो रहा है फिर भी, तो आपका ये दोस्तों फेसबुक का कुछ ग्लिच या एरर है, यानी बग है, तो कुछ टाइम बाद ये आपसे आप सॉल्व हो जाएगा। आप थोड़ा टाइम वेट कर लीजिएगा। वीडियो हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।